तो दोस्तों कई लोग कूलर को बंद रूम में रखते हैं, खिड़कियाँ बंद करके रखते हैं, दरवाजे खुले नहीं रखते। तो इसकी वजह से क्या होता है, ज़्यादा ठंडक आपको रूम में नहीं मिलती, नमी सा वातावरण बन जाता है, भेज वाला वातावरण अंदर रूम में रहता है। तो ऐसे में कूलर रखना नहीं चाहिए। इसको कूलर को सही जगह रखना है तो ऐसे खुले दरवाजे पे रखें या खुली खिड़की के पास रखें। उसका पिछला हिस्सा खुली खिड़कियों के पास होना चाहिए, खुले दरवाजे के पास होना चाहिए, ताकि वो बाहर की हवा खींच के आपको ठंडी हवा दे सके। तो इसका